हेलो फ्रेंड्स, वन प्लस के ईयरफोन में साउंड कैसे बढ़ाएं। तो इसको स्पीकर ग्रिल को पहले हम लोग निकाल लेते हैं। इसी में देखिए बहुत सारा डस्ट भरा हुआ है। इसी में का स्पीकर ग्रिल को पहले निकालना है हमको। किसी भी नोकीले चीज़ से इसको साइड से हम निकालेंगे तो निकल जाएगा, इसलिए बारीकी से निकालिएगा। ये देखिए निकल रहा है। और इसको पेट्रोल या सैनिटाइजर किसी भी चीज़ या थिनर वगैरह कुछ में भी इसको साफ कर लीजिएगा स्पीकर ग्रिल को, और फिर से सेट कर देना है और कुछ नहीं करना है फ्रेंड्स। देखिए हम दोनों को निकाल रहे हैं। देखिए बहुत सारा डस्ट भी निकल रहा है साथ में। अब पेट्रोल ले लेते हैं हम। थोड़ा सा पेट्रोल ले लिए हैं और उसी में उसको मतलब थोड़े देर के लिए छोड़ देंगे कि डस्ट सब उसमें घुल जाए, मिलकर साफ़ हो जाए जल्दी। तब तक इस पर के गम साफ कर लेते हैं। इसको बढ़िया से साफ कर लेना है। कुछ नहीं करना है, इसको बढ़िया से साफ कर लेना है और कि आर पार ये जाली से दिख सके। देखिए फ्रेंड्स सब कितना साफ हो गया है। गंदगी भर जाने के कारण इसमें से मतलब साउंड नहीं आता है डस्ट के कारण। अब इसको कुछ नहीं करना है, बस इसमें सेट कर देना है दोनों में। ये घर पर ही आप आराम से कर सकते हैं, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। इसको बढ़िया से सेट कर लेते हैं और सावधानी पूर्वक
किसमें का बढ़िया से सब सेट हो जाए। ये उड़ जाने के कारण उसमें डस्ट लग गया था, इसलिए मैं फिर से साफ़ कर रहा हूँ उसको। इसको बढ़िया से मतलब बैठा लेना है, सेट कर देना है बढ़िया से। कोई भी ईयरफोन में साउंड कम हो ना यूज करने के बाद, तो इसको ऐसे ही साफ करके और अपना ईयरफोन का साउंड बढ़ा सकते हैं आप घर पर भी। ये वन प्लस का